जी तो व्यूअर इसके आउटडोर को हमने खोल लिया है। अभी हम चलते हैं इसकी फ़ैन मोटर की तरफ। 2 सेंटीमीटर के 2 कंडेंसर हैं। इस वे वॉल कॉपर में काफ़ी चेक करेंगे ये कंप्रेसर की, और इसमें एक और चीज़ ख़ास। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, वेलकम बैक टू योर फेवरेट चैनल अप्लायंसेस पॉइंट। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरा लास्ट 2 टन ग्री एरी A26 AITI 23S का रिव्यू ज़रूर देखा होगा। अगर नहीं देखा तो आप ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आपने ग्री को समझना है और ग्री के जो नए मॉडल आ रहे हैं उनमें जो क्या क्या चीज़ें हैं और उनकी क्या करंट इनपुट है और बाकी उनके कितने BTUs हैं, ये सारी चीज़ें मैंने उसमें डिस्कस की हैं और उसका कंपैरिजन भी कर दिया आपकी आसानी के लिए। जो उनका दूसरा एक नया यूनिट आया है PITI 21W या 21B। तो इस रिव्यू में मैंने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। इस रिव्यू के बाद आपको परचेज़ करने में आसानी होगी, और आज का रिव्यू उससे भी मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज के रिव्यू में जो चीज़ें रह गई थी वो डिस्कस होंगी। आज उसके अंदर EEV है नहीं है, ये डुअल रोटरी है, सिंगल रोटरी है, कंडेंसर का साइज़ क्या है, कंप्रेसर का कोड कौन सा है, और इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के रिव्यू के बाद आपके लिए और बहुत सारी आसानी हो जाएगी। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और जल्दी से चलते हैं इस रिव्यू की तरफ। जी तो व्यूअर इसके आउटडोर को हमने खोल लिया है। फ़ैन का साइज़ काफ़ी बड़ा है, कंडेंसर भी काफ़ी बड़ा है, डबल रो कंडेंसर है। ये इसके आप व्यू बैंड देख लेंगे, ठीक है। और मैं अभी कंडेंसर का आपको साइज़ भी बताता हूँ। और अभी हम चलते हैं इसकी फ़ैन मोटर की तरफ। अच्छा, 90 वाट की DC फ़ैन मोटर है, ठीक है, और 820 राउंड पर मिनट ये आपको देगी। तो काफ़ी बड़ा फ़ैन है, मोटर का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, मोटर भी बहुत अच्छी है। और ये इसका आप हीट सिंक देख लें, बड़ा हीट सिंक है 2 टन के हिसाब से, ठीक है। और कंडेंसर मैं आपको दिखाता हूँ। अब चलते हैं कंडेंसर के साइज़ की तरफ। तो व्यूअर्स, थिकनेस आप चेक करेंगे, 4 सेंटीमीटर की थिकनेस है। 2 सेंटीमीटर के 2 कंडेंसर हैं इस साइड से। अब मैं आपको इसकी हाइट चेक कराता हूँ। तो व्यूअर्स, ये आप चेक करेंगे 70 सेंटीमीटर का जो इसका हाइट है इसके कंडेंसर की। जो 2 कंडेंसर है ना 70 सेंटीमीटर के हैं। अच्छा, इसमें 32 ये कॉपर की लाइंस हैं और 16 इसके ये यू बैंड है। और बाकी मैं आपको ना दूसरी साइड से भी इसकी चेक कराता हूँ लेंथ। जी तो व्यूअर, ये आप चेक करेंगे 94 सेंटीमीटर ये इस साइड से इसकी जो लेंथ है 94 सेंटीमीटर है। यानी कि ये वाली जो है ना, ये आपकी अराउंड 94 सेंटीमीटर है, या 95 या 94 सेंटीमीटर के अराउंड है, ठीक है। अब इस साइड से आप इसके यू बैंड्स देख लें। और इंटरेस्टिंगली ये इसका 4 वे वॉल कॉपर में है, काफ़ी बड़े पाइप हैं। और इंटरेस्टिंगली आप इसमें देखेंगे इसमें कैपिलरी ट्यूब है, इसमें EEV नहीं है। हालांकि हमने जब 1 टन का चेक किया है और जब 1.5 टन का चेक किया है तो उसमें EEV था। तो ग्री का जो 2 टन का एरी यूनिट है इसमें जो है ना EEV नहीं है। अच्छा, बाकी अभी हम इसका कंप्रेसर भी चेक कराते हैं। और इसमें ये 3rd सिलेंडर जो पीछे इसके होता है वो आप देख लेंगे, वो मतलब एक तीसरा सिलेंडर छोटा होता है वो भी इसमें है, लेकिन इसमें EEV नहीं है। EEV की जगह इसमें कैपिलरी ट्यूब है। तो ये एक अपडेट है, मैंने कहा आपसे शेयर कर लूँ कि 2 टन में EEV नहीं है, बल्कि इसमें कैपिलरी ट्यूब है। ये जो राउंड आप देख रहे हैं ना, ये कैपिलरी ट्यूब है। बाकी PCB आप चेक कर लेंगे, इसके ये कनेक्शन देख लेंगे। ग्री का जो PCB है वो तो ये थोड़ा ओपन तो इन्होंने है, लेकिन ये PCB इनके बहुत अच्छे हैं ग्री वालों के। जी तो व्यूअर, एक्सक्लूसिवली आपको ग्री एरी 2 टन का मैं कंप्रेसर का कोड चेक कराने लगा हूँ। ये आप चेक करेंगे, ये इसके 2 टन के कंप्रेसर का कोड है। ग्री का अपना जो कंपनी है उसी का कंप्रेसर है। 7200 RPM, R32 R410 दोनों के लिए डिज़ाइन है। और ये QXFB B238ZX070 ये इसका कोड है। और ओवरऑल आप इसकी फ़िटिंग चेक करेंगे। मज़ीद क्लियर करके मैं आपको दिखा दूं
ठीक है, ये थोड़ा लाइट वहाँ पे कम थी। तो अभी आप इसकी टोटल फिटिंग चेक करेंगे ये कंप्रेसर की। और इसमें एक और चीज़ ख़ास है जी भाई साहब, इसमें जो चीज़ ख़ास है वो ये है कि ये डुअल रोटी कंप्रेसर है। ये आप देख रहे हैं कि इसमें ये जो कम्युलेटर में और इसके कंप्रेसर में ये दो पाइप हैं। तो ये दो पाइप ये शो करते हैं कि ये डुअल रोटी क्री का डुअल रोटी कंप्रेसर है। अच्छा, अब ये इसके कंप्रेसर का कोड हो गया, डुअल रोटी कंप्रेसर हो गया, और 2 स्टेज इसका जो है ना 3 सिलेंडर वाला कंप्रेसर हो गया, पीसीबी हो गया, कंडेंसर का साइज़ आपको कम्प्लीटली चेक करा दिया है। तो ये डिटेल है इसकी। और ये इसके आप वॉल्व भी चेक कर लें। व्यूअर्स, अगर आप हैवी ड्यूटी यूनिट देख रहे हैं तो आप मेरा ये हिटाची मेड इन मलेशिया 21,000 BTU का रिव्यू ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर एरी के बजट से थोड़े से पैसे और डाल के आप इसको भी कंसिडर कर सकते हैं। इसमें बहुत अच्छे फीचर हैं। इसका फुली मेटल बॉक्स में इनक्लोज पीसीबी है, ईईवी लगा हुआ है, डुअल रोटरी कंप्रेसर है, कंडेंसर भी बहुत ह्यूज है, आपको इसकी सपोर्ट भी मिल जाएगी। यस, ये ग्री की सपोर्ट बहुत मैसिव है, लेकिन इसकी भी सपोर्ट मिल जाएगी। ऑब्वियसली इसका इंडोर थोड़ा मिस्टर स्लिम की तरह छोटा है, लेकिन यूनिट ये भी बहुत अच्छा है, तो इसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। बाकी मेरी आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आपको टाइमली सारी वीडियोस मिलती रहें और आप सब लोगों की ही मोटिवेशन की वजह से मैंने दोबारा ये वीडियोस का सिलसिला शुरू किया है। और इंशाल्लाह और भी अप्लाइंसेस को साथ साथ लेके चलेंगे। तो आप लोगों के मशवरों से ही मैं इसको मज़ीद इम्प्रूव कर रहा हूँ। और कोई चीज़ इसमें अगर कमी होती है, कोई ऐसी होती है, तो आप ज़रूर शेयर करें, ठीक है। और किसी ने मुझे अप्रोच करना है तो मैं आपको अपना ईमेल दे देता हूँ, appliancespoint@gmail.com पे आप ईमेल कर सकते हैं। और मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि जो भी बंदा मुझसे कांटेक्ट करना चाहे मैं उसको रिप्लाई करूँ, और उसको कोई सलूशन चाहिए तो वो फुली प्रोवाइड करूँ। तो आज के रिव्यू के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।